Okay, so far, like we have, as of now, we have configured activity services, right? And also we try to create some users, property, and group security group, distribution groups, right? So now today, I will explain something about the Active Directory internal files, how it works, what is the database, temp file, the internal component, right? So we'll go through it. And after that, you will create some users by yourself, like a layer. Then we'll try to check whether what you have created user can be able to log into client machine or not. Yesterday you have created one, so then you can create today. So you'll also have some idea, some confidence on how we can work. Normally in production also we'll work in same way. So we'll take a remote server on laptop or desktop, then what you are doing here and what I'm doing, same thing will be in production. Only the user's quantity, environment will be different, but the way of working style will be same thing. Like you will issue one ticket from an end user or HR team. Okay, this is the user, new user, he's going to join so and so date. So we will take the all details, then we will create it, and we will provide the relevant access. Relevant access, we will add the in the relevant groups to get the access. Then they will provide us, okay, you have to add so and so group. So just we have to do create a user and add to that group. Then we have to send password to the concerned manager or HR team. So they will forward that mail to that new guy, right? So he will log in first and then he will do all the things, right? This is the way how it works normally in production. So now, okay, I have started the domain machine, then I'll start client as well. Right, so see. Yeah, so sorry, actually I missed out. Okay, so making the domain control full screen to see better. Getting connected. So I'll put in a full screen mode so that you can see properly. Right. So this is our domain control we have created here, right? So our domain control is the digistore.in. So while creating, we'll give the path where our database log, all these things, and system value folder configuration policy will be stored in the our drive, like C drive. Default will be C drive, but if you want, you can customize better. We recommend keep a D, sorry, C drive only, because everybody knows, okay, that file would be in a default path. If you are doing, you maybe you are in a 2 years, then you left the company, then somebody is coming. If he didn't get any proper KT or something, then he will try to search out where that file is one or where that path would be, something like that, right? So better you keep C drive. C drive as a default path. It will take out of the C drive, right? So that is a good idea. But if you want, still you can customize as per your requirement, but you have to document properly. So this is my C drive, right? So C drive Windows and NTDS folder. This is the right. This is my path where my Active Directory content or database and details and files will be stored, right? So while configuring our Active Directory service, we have given this, means it is automatically selected.
By default, it will take this path only. If you want, we will go for another like D drive or any path. But my recommendation or Microsoft recommendation would be you give the default path. So C colon backslash Windows backslash entity. So you can see multiple files here, right? Different file with the different extension of the file name, right? Something .grs is there, .chk is there, .dit is there, okay? So ntds.dit is the main database for Active Directory. Just remember it. This is a very important name. In India, they will ask, what is the Active Directory database name? ntds.dit. DIT means directory information tree. Ntds is name. .dit extension is different extension. That is only for Active Directory. So directory information tree, DIT, right? And what is ntds? NTDS is the that name would be name. Yeah, this extension is the DIT is the directory information tree, right? So this is the database name means this Active Directory database is the one only one file, right? So we'll see the property as well. See, you can see details also, right? Name ntds.dit type DIT file, folder path and everything, right? Owner, who is the administrator, computer where it is situated, all this is there, right? So this is the main file, sorry, not a file, this is a database, we can say our file, right? File, but it is actually database where that our data objects, created data will be stored in that file. That's the main file, right? So what is the other file? So we will during my class, I have explained you any object we are creating, any object, computer object, or account, AD account, user object. So it is not going to immediately commit or save in this database. First, it will go to the transaction file or log file, right? Because I am creating one object, then I immediately maybe I missed something. I put some wrong info. Then I'm trying to correct it again. So if I committed that object in the database, then again it will make changes. So it is a very long queue, and also it is overloading to the database. We are overloading, right? Anyway, if in something small change also, it will have to go to the database, then you have to commit it or change it, right? So that's why what we will do. Microsoft did, so they have taken these some log files or temp files. That actually log files will be created. When I create any object, so log file will be created, right? So that first it will go to log file, then in sequence that database will commit each log file and store the content in the database. This is the way. Then it will, that log file will be purged, means deleted, right? So this is how it works. This is the normally works like in this way, right? So here we'll avoid the overloading the database, because directly we are communicating. Maybe there is, we are creating one user, okay, fine. At a 1,000, 100 users we are creating, then we are going to use overload on the database. That's why there will be a log files or temp files, right? So log file will be the temp file. Yeah, this temp is a different, okay. But it will be created the like different. You can see EDB01. So this type it will be created. Okay. 10 MB file will be created. This temp I will explain what is the temp. Okay. So EDB this like here you can log see file. Yeah, 002 is created, right? Mm-hmm. So this is log file. So it will go 03, 04, 05. 10 MB space will be there. So mm-hmm. It will create 10 MB. It will take the 10 MB, 10 to KB means 10 MB space. Mm-hmm. So it will take the 10 MB content or data into that file. It is finished. It is that space will be finished. Then it will create one more EDB file, right? So then like 002, 003, 4, 5, like that it will go, right? So now, what is the temp EDB and EDB.chk and .grs file? This is an important file. This is a supporting files, you can say. It's a temp. Suppose that you, this in C drive, your stage is gone to zero, or you are going to lost the space in that drive, right? Due to some reason, something came up in this drive, then.
So if any transition is going on, right, already, or you want to create something, some object, right, that time if there is no space, then you cannot create because there is no space. So what will happen, it will utilize this temp EDB folder space to create the object, right? So temporarily, but this space also finish, then we cannot create an object. And also we have the two reserve files, GRS. In the same situation it will work. If your space is finished, there is no space in C drive where this actuality database content, that time it will utilize what running transition, like you are creating object, that time that running object will be utilized by this dot GRS file. Then once that transition is finished, then it will not allow you to create more objects unless you create the space in that drive, right? And dot CHK, what is it? It's a checkpoint, we can. So suppose you are doing something, immediately that server got done, right? Who will be keeping that eye? What all content transition will be committed or saved, right? So that dot CHK will have that capacity to keep the track, what all content is committed to database, what all not. So accordingly, it will start the, again, once server is up, then it will start writing to the database. That is the dot CHK. So this is the normal file. Anybody in Intu can ask, what is the database file? What is the EDB? What is the dot CHK? What is the dot GRS? So two, three points they will ask. This is the internal NTDS folder details, like, right? So this is the Active Directory main details is there. Log file, check file. Log file, checkpoint, and dot GRS and dot DIT is the database, including the temp file. Temp file. So you can remember majorly NTDS.DIT, the database file, right? And EDB.CH checkpoint, which keep the track, which is the committed to database, which is not committed, means saved or not saved, right? And dot GRS is a two file, 10 MB, it is a reserve file. Whenever your space is going to finish or there is no going to zero, going to zero the drive, that time what a running transition, you are on the way transition will be stored into that dot GRS reserve file. Then next, another new transition will not allow until unless you create more space in the drive. Right? Is it clear? Okay. So, okay, Tanvir, you can come here and we can create user. So you can also come here. Let's see. So, yeah, ये laptop को keyboard लगा हो क्या? आपको चलेगा? ये keyboard लगा हो क्या? नहीं हाँ. जरा अच्छा लगेगा. Right? In mouse. Okay. So आपको technical click पे right click करना है. Technical click. हाँ right click. New user, new पे click करो. User अपने क्या create करना? User create करना. नीचे आ जाओ. Right. अभी आपको first name last, आपको खुद का ही कर दो. First name, last name, पहले first name type करो. कभी भी स्टार्टिंग जो रहेगा क्या रखना बाकी के नो नीड टू इनिशियल की जरूरत नहीं की जस्ट गिव द लास्ट नेम जो भी ये आएगा डिस्प्ले नेम वैसा बने मतलब फर्स्ट नेम प्लस लास्ट नेम इक्वल टू फुल नेम या डिस्प्ले नेम ये डिस्प्ले इसी तरह का तुम्हारा हो जाएगा राइट okay. अभी यूजर लॉगिन नेम आपको फर्स्ट नेम लास्ट नेम डॉट लास्ट नेम दे सकते हैं या सिर्फ फर्स्ट नेम दे सकते हैं या लास्ट नेम दे सकते हैं या फर्स्ट नेम का फर्स्ट वर्ड डॉट लास्ट ऐसा तो आप अभी फर्स्ट नेम ही दे दो वो अपना नेमिंग कन्वेंशन जो कि अपना कंपनी का रहेगा जो हम वो उसमें डिपेंड बस अंडरस्टैंडिंग के लिए अपने पीजी के लिए बस अभी नेक्स्ट करना आपको
अभी यूजर लॉग इन नेम क्या हुआ? तनवीर हुआ, तनवीर हुआ। जब लॉग इन करना है आपको तनवीर टाइप करना है, okay. पर तुम्हारा फुल नेम तनवीर शेख आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, अभी अपने को पासवर्ड देना, हमने अभी ये हम नॉर्मल लैब में कर रहे हैं, ये चेक मार्क है यूजर मस्ट, ये हम यहाँ पे हटा सकते हैं, बट प्रोडक्शन में नहीं हटाने का, इसको हटा दो और आपको पासवर्ड नेवर एक्सपायर वाला ले लो। अभी आप पासवर्ड रखो जो भी आपको वही रखता हूँ। वेलकम, प्रोडक्शन इन्वायरमेंट में हमको कंपलसरी करना है, उसके बिना हम किसी को अकाउंट नहीं क्रिएट करते, क्योंकि हम जो रखते कॉमन रखते वेलकम सो एंड सो, अभी 10 यूजर क्रिएट करें 10 का वही होएगा, एक दूसरे को बोलेंगे तो फिर वही, फिर एक दूसरे का ये चेंज हो जाएगा, राइट। तो अगर मैं फोर्स कर रहा हूँ उसको तो क्या करेगा, जैसे फर्स्ट टाइम में चेंज कर लेगा अपना, ठीक है, तो सिक्योरिटी रीजन बाकी कुछ भी नहीं। नेक्स्ट, अभी ये इन्फॉर्मेशन है यूजर का, क्या नाम है, यूजर लॉग इन नेम क्या है और कहाँ पे क्रिएट हुआ, क्रिएटेड इन दी डिजिटल इंडिया पुणे। हाँ, एग्जैक्टली, तो तुम्हारा वो फुल पाथ है, okay. मतलब अगर तुमको यूजर कभी कभी तुमको फाइंड करने का रहता है कि कहाँ पे है, क्योंकि अभी अभी तो छोटा इन्वायरमेंट है, कभी बहुत इन्वायरमेंट हुआ तुम्हारा 8-10 साइड है, राइट, तो तुमको कौन सा यूजर का 1,000, 10,000, 20,000 यूजर्स है, तो ये रन में जाके फाइंड करूंगा। नहीं, आपको हाँ यूजर को रन में जाके फाइंड करेंगे, फिर बाद आपको डबल क्लिक करेंगे ये पाथ बताएगा कहाँ पे स्टोर है, ओके, ठीक है, तो मैं वो भी आपको समझाता हूँ, ये अभी फिनिश करो, ठीक है। अभी ये हुआ, अभी इसको, अभी ये आपने यूजर किया, आप अभी ग्रुप क्रिएट करो यहाँ पे, नहीं यहाँ टेक्निकल टीम, अपन ये टेक्निकल टीम अपना ओयू है, कंटेनर है, ऑब्जेक्ट कंटेनर, उसके अंडर में जो भी क्रिएट करिए तो वहां पे जाएगा, ठीक है, तो आपने को ग्रुप यूजर ना, नहीं ग्रुप करना है, अभी यूजर किया हमने ग्रुप, ग्रुप में आपने क्या भी जो भी कुछ रखना है रख सकते हैं, एचआर ग्रुप या एडमिन ग्रुप, कभी भी वो मैं बोला ना कि फर्स्ट अल्फाबेट कैप्स रखो, आपको देखना है कि क्या आप सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट कर रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूशन ग्रुप कर रहे हैं, उसके हिसाब से आप नाम दे देना, तो डिस्ट्रीब्यूशन ग्रुप मतलब मेल डिस्ट्रीब्यूट, हाँ मेल डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए, सिक्योरिटी मतलब परमिशन के लिए, जैसा कि एचआर फोल्डर है, हाँ एडमिन फोल्डर है, टेक्निकल फोल्डर है, तो ये फोल्डर को एक्सेस दे रहे हैं। अगर आपको मेल एम्प्लॉय कम्युनिकेशन, एम्प्लॉय अपडेट, ठीक है, ऐसा मतलब वो बेस पे आपको नाम हम सेलेक्ट कर सकते हैं, तो वो मैच अभी कौन सा आपके माइंड में, सिक्योरिटी करना है या सिक्योरिटी बोले तो एचआर फोल्डर एक्सेस बोल के डालो यहाँ पे, एचआर फोल्डर एक्सेस, आपने ऑलरेडी कुछ नाम दिया तो ठीक है, एडमिन एचआर डाल दो, चलेगा, एक्सेस फोल्डर एक्सेस है ना कुछ, तो ये ग्रुप स्कोप में, ग्रुप स्कोप में ग्लोबली रहेगा, क्योंकि सभी अभी हाउर एक्सेस दो अगर डोमेन होता है आपके एनवायरनमेंट में तो वो सभी के लिए आएगा, लोकल कभी रखने का नहीं, तो ये हमेशा आप जब प्रोडक्शन में काम करते हैं तो ग्लोबली रहेगा, हाँ ग्लोबली, अभी ये प्रोडक्शन ही पकड़ के चलो, हाँ ऐसा ही रहेगा, हाँ कुछ चेंज नहीं, चेंज नहीं okay. सेम सिर्फ आपको नाम वगैरह डोमेन नेम वगैरह बदलेगा, बट जो अभी हम जो फॉलो कर रहे स्टेप्स वो सेम ही रहेगा, इसमें कुछ डिफरेंस नहीं है, सिर्फ आपका ग्रुप का नाम हो सकता है डिफरेंट रहेगा, यूजर डिफरेंट रहेंगे, बाकी की जो स्कोपिंग वगैरह है ये इसी तरह के रहेंगे, जो स्कोप है ग्रुप टाइप तुमको सिक्योरिटी करना है, डिस्ट्रीब्यूशन अभी ओके कर दो, तो आपका ग्रुप कहां पे आया, रिफ्रेश करो, आया हुआ है, रिफ्रेश करो, मैं आया ना ऊपर एडमिन एचआर, ठीक है, तो यहाँ पे टाइप दिया है सिक्योरिटी ग्रुप, राइट, यूजर तो अभी अपने को डिस्क्रिप्शन अगर आपको दिए होंगे तो डिस्क्रिप्शन भी आता था
अच्छा, आपके अगेंस्ट में आई टी गूगल लिखा है, तो इससे क्या हो जाएगा, एक आइडेंटिफाई होगा आपको देख लीजिए। अभी वो समझ लो, अगर आप यहाँ पे हम डबल क्लिक करो, मैं बता दू उसको, हाँ यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आप लिखो शेयर फोल्डर एक्सेस टू Share folder. इससे क्या अंडरस्टैंड हो रहा है कि कोई भी देखेगा ना, मतलब अभी आपके बंदे जैसा कि विंडोज में 10 से 8 लोग रहेंगे, एक दो तो नहीं रहते, राइट? तो अभी आपने कुछ किया, आपको तो पता है, देखने समझ में आएगा, बट इन आफ्ताब आदमी शिफ्ट में आया, अरे तनवीर तो क्रिएट कर गया, मेरे को जाके देखना पड़ेगा अंदर और ये क्या। तो ये डिस्क्रिप्शन देने से क्या हो जाएगा, इसको समझ में, अरे हाँ ये इसके लिए किया है कि एच आर और एडमिन फोल्डर टीम को शेयर फोल्डर एक्सेस देने के लिए, सिंपल। तो इससे क्या होता है, एडमिनिस्ट्रेशन जो पार्ट है, एडमिनिस्ट्रेशन हम जो कर रहे चीज को, वो आसान रहेगा, बाकी कुछ भी नहीं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, अंदर जाए देखना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा अंदर किसको ये लोगों ने ऐड किया, तो उससे समझ आ रहे हैं, हाँ लगता है ये इन लोगों के लिए ऐड किया है मेरे एक्सेस देने के। तो इससे क्या होता है, ज्यादा कुछ करने की जरूरत है आपको, स्टार्टिंग में ये मेथड है, स्टैंडर्ड बेस्ट प्रैक्टिस बोलते हैं हम इसको, सब लोग फॉलो नहीं करते, बट ये अच्छा तरीका है, फॉलो करना चाहिए, डिस्क्रिप्शन में लिखना चाहिए क्या पर्पज क्या है उसका, राइट? सो बाय सीइंग दैट ग्रुप और डिस्क्रिप्शन आई विल अंडरस्टूड, ओके दिस पर्पज इज फॉर दिस, राइट? तो वो एक अंडरस्टैंडिंग है, बाकी ओके अप्लाई, ओके अप्लाई। तो ये तुम्हारा देखो अभी आया, राइट? पहले नहीं दिख रहा था, ठीक है, आपको समझ में आ रहा है कि मेरे अंदर जाने की जरूरत नहीं, नॉर्मली आपको देख के समझ आएगा, ओके। तो ये आपने हमने सर्वर पे क्रिएट किया कल, अफ्ताब भी एक यूजर क्रिएट किए थे, राइट? क्या नाम, वसीम शेख, राइट? तो उस पर डबल करो, देखना क्या अकाउंट लॉग इन नेम है, अकाउंट में जाओ, अकाउंट में आपको लॉग इन क्या दिया है मालूम करने के लिए अकाउंट में देखना है आपको, ठीक है, वसीम कुछ है, राइट? ये आप नाम या डिस्प्ले नेम वो कुछ और रहेगा, बट एक्चुअली जो आपको अगर लॉगिन चेक कराना है, कभी कभी क्या होता है, आप अंदर लगेंगे कि वो नाम के हिसाब से लॉगिन आईडी बना है, बट ऐसा नहीं होता कभी कभी, वो बोले रहे यूजर, तुम भी सोच रहे कि अरे वो लॉगिन वही है, वो उसको बोल रहे उसको वो कर रहा है, बट लॉगिन नहीं हो रहा, बट वैसा कभी भी नहीं करने, वहां पे नहीं देखने का, उसका लॉगिन अकाउंट जो एडी अकाउंट जो बना हुआ है देखने के लिए अकाउंट पे क्लिक करने का, यहाँ पे जो है वो ही रहेगा, वो बाकी का चीज क्या भी हो सकता है कभी अभी, हाँ हम पे नॉर्मल सिंपल है, मैं जैसा तुम्हारा नाम दे रहा हूँ, मेरा नाम दे रहा हूँ, मैं वही रख रहा हूँ, बट ऑफिसों में ऐसा नहीं रहता है, यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी रहता है, ठीक है, तुम समझेंगे, अरे उसको बोलेंगे तू इतना नाम डाल लॉग इन कर, ऐसा नहीं, कभी भी वेरीफाई करने के लिए, हाँ, सेव, उसके लिए याद रखना है, अकाउंट में ही जाना है, तो वहां पे जो डिटेल्स है वही वो यूजर को बोलना है, तुम भी समझना है कि यही इसका अकाउंट है, बाकी का कंटेंट कुछ और रहेगा या कुछ और हो सकता है, कभी भी याद रखना, ये बहुत सारे मिस्टेक्स होते हैं, फिर परेशान हो जाते हैं कि लॉग इन नहीं हो रहा, लॉग इन नहीं हो रहा, मैं सब सही कर रहा था, बट एक्चुअली में जो प्रॉब्लम है वो पे नहीं देखते कि यहाँ पे कुछ और हो सकता है, राइट? तो एरर ने बताता था, फॉर एन एग्जांपल यूजर नेम एंड पासवर्ड इनकरेक्ट बोलता है, तो उससे क्या समझ में आएगा, नहीं नहीं व्हाइल क्रिएटिंग द न्यू यूजर, नहीं नहीं क्रिएट की नहीं बात कर रहा, क्रिएट तो कर रहे आप, ठीक है, क्रिएट कर रहे, राइट? तो कभी आप नया यूजर क्रिएट करें, यूजर नेम फर्स्ट नेम लास्ट नेम दिए, ठीक है, तो आपने दोनों का सेम है, हाँ सेम है, सेम है, आप क्या समझते हैं, मेरा लॉगिन मतलब मेरा नाम का ही रहेगा, एक समझते, राइट? अगर अभी जैसा कि फॉर एग्जाम्पल विप्रो का ही अगर आप चलते हैं अपन, या कैप जमनी कोई भी कंपनी, तो क्या करता है यूजर फर्स्ट नेम लास्ट नेम बोलता है, बट लॉगिन नेम क्या करता है, फर्स्ट नेम का एक वर्ड लेता है और उसका एम्प्लॉय आईडी डालता है, बराबर, राइट? तो अभी आप क्या सही, अगर यहाँ पे अगर नहीं देंगे तो आपको समझ में आएगा क्या, नहीं आएगा अकाउंट क्या बना है, क्योंकि फर्स्ट नेम लास्ट नेम इज नॉट अ कंपलसरी कि अकाउंट नेम वही होना चाहिए, मेरा पॉइंट बोलना, वो कुछ और भी हो सकता है, एम्प्लॉय आईडी डाला है, नहीं तो क्या करेगा फिर, वो फर्स्ट वर्ड जो फर्स्ट नेम का फर्स्ट वर्ड डालेगा डॉट लास्ट नेम डालेगा, जैसे ठीक है वसीम डॉट नहीं तो डब्ल्यू डॉट शेख समथिंग लाइक दैट। तो मेरा बोला ये है, कभी भी कुछ भी ट्रबल शूट जब भी करते हैं तो कभी भी अंदाजा या अब्जम्पशन पे कुछ करना नहीं, आपको वहां पे वेरीफाई करना है,
तुमको अगर ठीक है आपको लग रहा है कि इसका अकाउंट इसने जो डाल रहा है गलत यूजर नेम पासवर्ड और इनकरेक्ट बोले तो क्या हो जाएगा, यूजर नेम तो गलत रहेगा या पासवर्ड तो गलत रहेगा, हो सकता है वो पासवर्ड सही डाल रहा है, तो अभी आपको क्या वेरीफाई करना है, क्योंकि उसको तो वेरीफाई नहीं कर सकता यूजर, क्योंकि आप ही पीसी एडमिन है आप ही कर सकते हो, तो आपको देखना है आके अकाउंट के टैब में सिंपल, बाकी का छोड़ देना, वहां पे क्या है वही उसको पूछना है, तो यही डाल रहा है क्या, नहीं डाल रहा तो भाई ये डाल तो हो जाएगा सिंपल ऐसा, ठीक है। तो ये करो इसको, ये कैंसिल करो, हो गया, आपने कुछ करना नहीं, राइट, इसको मिनिमाइज करो। अभी आपने आपका एक यूजर क्रिएट किया, आपको पता है राइट, ठीक है, वो अभी यूजर चलता है नहीं चलता अपने को देखना है, समझे, अभी यहाँ पे क्लाइंट है, नीचे क्लाइंट है राइट, विंडोज 10 एक क्लाइंट चल रहा है, एक मिनट, ये मेरा क्लाइंट है, इसको मैं कनेक्ट करता हूँ, तो मतलब मैं अभी हमने यूजर क्रिएट किया बट यूजर अकाउंट चलता है क्रेडेंशियल वो देखने के लिए मैं प्लान कर रहा हूँ इसको, ये ऑलरेडी लॉग ऑफ करके था, हाँ ऑलरेडी ये आफ्ताब का हमने किया, आफ्ताब क्या पासवर्ड है दादा पासवर्ड वही है क्या, क्या लगा वही है, एंटर करो, वही एंटर करो, पासवर्ड इनकर डब्ल्यू कैपिटल है क्या, हाँ डब्ल्यू कैपिटल, बस हो गया इतना चेक, एक मिनट, मेरे ख्याल से आप क्रिएट किए थे मैं किया था, नहीं नहीं बैठो बैठो, वेलकम मैंने क्रिएट किया, ये मैं किया था, तो तुम करें शेयर हुआ था, ठीक है, तो अभी मेरे को ये लॉग आउट करेंगे और अभी तुमने जो क्रिएट किया वो अकाउंट्स को लॉग इन करके देखेंगे वो चलते या नहीं चलते, ये लॉग आउट है राइट, अभी आप जो क्रिएट किए ना वो उससे लॉग इन, हाँ लॉग इन करो, ये माउस से जो एक्सचेंज में जो ऊपर एक्सचेंज में कंट्रोल और डेल अपन नॉर्मल, हाँ कंट्रोल, हाँ अभी तुम्हारा नीचे अदर यूजर पेज करो तो तुम्हारा लॉगिन डालो जो भी पासवर्ड, तो इससे क्या हो जाएगा, हमने जो क्रिएट किया वो ऑथेंटिकेट हो रहा है नहीं हो रहा है डोमेन सर्विस समझ में आएगा, लॉन्ग एकदम डाल के भी देखना गलत कि क्या एरर देता है, डिस्प्ले नेम तुम्हारा तन्वी जो सेफ है वो आया बट लॉगिन नेम तुम्हारा यूजर नेम, मतलब लॉगिन नेम अभी हमने फर्स्ट नेम दिया, हो सकता है वहां पे तुम्हारा एम्प्लॉय आईडी भी हो सकता है, बट ये जैसा अपना एंटी आईडी रहता है एग्जैक्टली, हां तो वो देखो अभी ये लॉगिन हो रहा है राइट, तो अपन ये अभी फर्स्ट टाइम है, 1 मिनट दो ये टाइम लेगा, तो इससे कर दो इसको कंट्रोलर डिलीट, नहीं होने होने बाद कंट्रोल, तो अभी हम और एक चीज टेस्ट करेंगे, रॉन्ग पासवर्ड डालेंगे 5 से 6 टाइम तो अकाउंट लॉक होता है क्या देखेंगे राइट,
तो ये क्या होता है, आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस होता है कि हमने एक्चुअली प्रोडक्शन में हम इसी तरह काम करते हैं और कुछ अलग सा कुछ करते नहीं। इतना है कि बड़ा टीम होता है, बहुत सारे सर्वर्स होते हैं, हम एक ही सर्वर पे प्रॉपर मैकेनिज्म। हाँ, तो ये हमको एक फील कराना है कि हाँ हमने इसी तरह का काम करे, हम हाँ सर्वर पे लॉग इन कर। कैसा हो जाता फिर, आदमी नया नया रहता, वो मालूम भी रहता, फिर भी डर के मारे कई गलत जगह क्लिक करता है। एक्चुअली इसमें जो कंसोल्स है या टैब्स है वो भी हम सही क्लिक करना, राइट। अभी जैसा है कि मैं नया यूजर क्रिएट करना, उसे बहुत सारे 3-4-5 है, अभी एक दो एक से दो टाइम देंगे थोड़ा कंफ्यूज होता ही है। अपन एक 2-3-4 टाइम करेंगे तो हाँ नया यूजर है, थोड़ा आराम से ओके ये नया है, ये और कंप्यूटर अपडेट ऐसा। तो उसी तरह मेरे को पासवर्ड रिसेट करना है तो कैसा करना है, तो अपने कुछ नहीं करना है, वो यूजर पे जाना है, जो भी यूजर बताओ फाइंड करना करते हैं, तो वो पे क्लिक उसको फाइंड करने उसको राइट क्लिक करना है सिंपल, वहाँ पे रिसेट पासवर्ड बोल के आता है, हमको जो भी नया पासवर्ड डालना है वो यूजर को बताना है, दैट्स इट सिंपल पासवर्ड टिकट के लिए। अभी इसको लॉग ऑफ करो, वो पावर पे रहे, पावर जो बटन दिख रहा है उसके अंदर रहेगा, ये ना उसके अंदर क्लिक करो, क्या दिख रहा है, लॉग ऑफ नहीं है, इसको सर्च करो तो लॉग ऑफ था, वो सर्च वहां पे, हां सर्च करो लॉग ऑफ, वो टाइम में क्या साइन आउट बता रहा था, हां साइन आउट, साइन आउट टाइप करो, ये है ना, ठीक है। अभी तुम क्या करो, गलत पासवर्ड डालो 5-6 टाइम, तो अपन देखेंगे वो अकाउंट लॉक होता है नहीं होता है। ओके करेक्ट डालेंगे, नहीं नहीं ना, वो वेरीफाई कर रहा है, हम लॉक करेंगे। कितने टाइम है, 4-5 टाइम, ये पांचवी बार, और टाइम राउंड डालो, और टाइम राउंड डालो, अभी सही डालते देखो ट्राई हो जाएगा। एक्चुअली लॉक नहीं हुआ, तो वो पॉलिसी इसको अप्लाई नहीं हुआ, तो वो अपन देखेंगे। बट नॉर्मल अभी यहाँ पे मैं अगर कंसोल में जो तुम्हारा इन डबल क्लिक करो तुम्हारे अकाउंट पे, अकाउंट के पास जो यहाँ पे एक्चुअली चेक मार्क आता है लॉक होता है, तो ऊपर इधर इधर नहीं, अच्छा ये यहाँ पे अभी ये करो अनलॉक, अभी तो अनलॉक है, चेक मार्क करो देखना, हाँ अभी अप्लाई करो, एक्चुअली अनलॉक हुआ है, राइट। तो नॉर्मली कैसा है, ऑटोमेटिक होता है, वो एक पॉलिसी आता है, वो ग्रुप पॉलिसी में सीखेंगे, वो है अप्लाई नहीं हुआ उसके लिए, वो लॉक नहीं हुआ, ठीक है। तो अभी आपको और कुछ क्रिएट करना है तो यूजर या कुछ करना है ग्रुप, तो करो
और देखना है टैब्स कुछ सर्च कैसा कर करो एचआर टीम एडमिन टीम हो गए सिक्योरिटी ग्रुप डिस्क्रिप्शन अब ये डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन भी ऐड करने का रहेगा तो यहाँ पे कर सकते अभी डिस्क्रिप्शन कभी भी एडिट मॉडिफाई कर सकते हैं ना कुछ सिर्फ तुम वो जो ग्रुप नाम जो देते हैं ना उसको नहीं करने का फिर कैसा हो जाएगा वो ऑलरेडी किसको तुमने दिया होगा उधर एनेबल किया उसको मॉडिफाई नहीं करने का जो ग्रुप जैसा जी आई पी जो दिया राइट हाँ। उसको नहीं करे बाकी के चेंजेस कर सकते हैं एक टाइम तो प्रोडक्शन में गया फिर वो कहीं पे तुम ऐड करते हैं वो समझाते हैं अच्छा, ग्रुप नेम एडिट हाँ, नहीं करना बाकी की चीजें नोट्स है या डिस्क्रिप्शन है या परमिशन लेवल्स है वो सब चेंज आपने को हमारा बहुत सारा बड़ा एनवायरमेंट है राइट अभी तो इतना छोटा है दो चार है मेरे को पता है कि कहाँ पे है यूजर बड़े मेरे को बहुत इन्वायरमेंट है मेरे को मालूम नहीं कि उसे यूजर का नाम मालूम है मेरे को ढूंढना है उसको ठीक है तो मैं क्या करूंगा फाइंड ऑब्जेक्ट्स इन एक्टिव डायरेक्टरी इस पे क्लिक करूंगा अभी आप डालो जो भी आईडी अपने नहीं ये कुछ थोड़ा भी डालेंगे तो चलेगा फर्स्ट नेम भी डालेंगे तो वो सर्च करेगा स्ट्रांग है वो करेक्ट डालने की जरूरत नहीं है वो डाली के ना वो मिलते जुलते नाम उसको लेकर आएगा लेकर आया ठीक है तो अभी समझ लो मेरे को इसका डिटेल्स मालूम करना है भाई कहाँ पे यूजर है किधर है इसको कुछ कुछ ग्रुप में ऐड किया है इसको मैं डबल क्लिक करूंगा देखो इस ये कहाँ पे अभी देखने के लिए अपने को एड्रेस अकाउंट नहीं ऑब्जेक्ट यहाँ पे एक और एक तो वो आता है मतलब अभी ये तो ग्रुप्स है मतलब इस पे हमको किसको इस पे एक्सेस है अच्छा जैसा ही मैंने सिक्योरिटी ग्रुप तुमने किया क्रिएट तो वो मैं ग्रुप में ऐड करूंगा तो उसका जो भी फाइल्स है फोल्डर्स का एक्सेस है इसको आ जाएगा ऑटोमेटिकली वो हम शेयर फोल्डर्स का देखेंगे मैं बताऊँ तो ये कवरिंग मेरे को बताना था वो पॉइंट मतलब कौन से ओयू में है इस बताया मेरे को अच्छा। तो वो ऑब्जेक्ट तो यहाँ पे करता हूँ अभी शायद दिख रहा है अभी अपन वो यूजर को वो यू में या नहीं यहाँ पे आपके डोमेन जो है यहाँ पे भी आप क्लिक रखो और आप सर्च करो वो बताएगा तन्वीर सर्च करो अभी ठीक है अभी डबल क्लिक करो वो पहले ऑब्जेक्ट बोल के नहीं दिख रहा था राइट अभी ऑब्जेक्ट दिख रहा मैं एडवांस फ्यूचर के नहीं ओके तो इससे मालूम पड़ रहा है आपको कहाँ पे है दिख रहा है आपको डिटेल दिया और आप टेक्निकल टीम हाँ वो दिया और आपको क्रिएट कब हुआ कुछ मॉडिफाई हुआ क्या वो सब दिखा रहा आपको पता है राइट तो ये इसका जो यूएसएम जो बोला अपडेट सीक्वेंस नंबर जो अपडेट हुआ तो ऑटोमेटिक जो भी करेंट जब था अपन क्रिएट जब भी करे तो वो था उसके बाद अपडेट हुआ वो ऐसा चेंज होते गया ठीक है तो ये यहाँ पे एक और भी एक ऑप्शन है प्रोटेक्ट ऑब्जेक्ट फ्रॉम एक्सीडेंट डिलीशन कोई मैं बोल रहा ना गलती से पॉपअप देगा ओके अभी इसको कैंसिल करो आप राइट क्लिक करो अभी जैसा कि मेरे को टिकट आया कुछ मेरे को पासवर्ड रीसेट करना है तो सिंपल आप गए तो कंसोल में सर्च करें ऑब्जेक्ट को ठीक है तो तुमने रीसेट पासवर्ड किया ठीक है तो कुछ भी पासवर्ड आप रखते हो जो मेरा पहला पासवर्ड है वो हटा के दूसरा रखो हाँ
ठीक है। और कभी भी ये अनलॉक द यूजर अकाउंट करना, क्योंकि रॉन्ग पासवर्ड जब होता है ना तो वो उसका नॉर्मली त्रिशूल रहता है, तीन का रहता है ऑर्गेनाइजेशन, कोई पांच देते ठीक है, तो वो उन्हें तीन से चार तुम गलत डाला चाहे उसके लिए तुमको रिसेट के लिए आया, तो उसके लिए कभी भी वो अनलॉक करने रिसेट भी करके देंगे ना वो, और लॉग इन नहीं होगा क्योंकि लॉक रहेगा अकाउंट उसका, या आज से कभी पासवर्ड रिसेट करे तो ये भी चेक मार्क हाँ करा के अनलॉक करके दे देगा अभी ओके करो। हमने एडमिन भी चेंज, अभी इसको राइट क्लिक करो और क्या क्या ऑप्शन है देखो, तुम रीनेम कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, ऐड टू ग्रुप कर सकते हैं, नेम मैपिंग डिजेबल अकाउंट मतलब आपको टेम्पोरी डिजेबल करना है तो कर सकते हैं, रिसर्च कर सकते हैं, मूव मतलब कहा अभी एक वही में टेक्निकल वही एक था कि एचआर वही, अगर तुमको एचआर में डालना है मतलब हो सकता है एक साल के बाद वो एचआर में बदली हुआ उसको, तो उसको तुम मूव उधर कर सकते, जस्ट क्लिक करो उधर मूव करो, वो ग्रुप मतलब वो ओयू में जो भी पॉलिसीज है उसको अप्लाई होंगे, ये ओयू के निकल जाएंगे उसको ठीक है। ओपन ये सैंड मिल ये तो प्रॉपर्टीज में आपको पूरा प्रॉपर्टी दिखेगा ठीक है, ये जो भी चाहिए तो आप करो टैब्स में वगैरह किधर क्या है। इसको तुम क्लोज ही करो पूरा, बाद में नए सिरे से ओपन करो, अभी कहाँ से ओपन करना है आप ट्राई करो। टूल्स तो ये भी एक टास्क है एक्चुअली, कभी आपने नए हैं हमको थोड़ा सा कंफ्यूज होता है, और हम ये भी चीज सीखते सीखते फिर बाद में स्लोली होता है, क्योंकि कभी कभी होता है सब पता है बट ओपन कैसा करना ऐसा भी होता है ठीक है, ये भी आपको यहाँ करेंगे तो ये उसके लिए मैंने करने लगा है। तो अभी आपको अगर ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है तो क्या करना है, तो वहां पे अभी तुमको digisol.in दिखा रहा है उसको हमको एक्सपैंड करना है, वो बाजू में है ना लेफ्ट में थोड़ा हायर को एक्सपैंड करो, अपने को जाना है कौन सा वे में करना है, इंडिया इंडिया में उसको क्लिक करो, और कहा जाना है पुणे में जाना है मेरे को राइट, पुणे में जाओ, अभी किसने एचआर में करना है टेक्निकल कौन सा जो करना है वो हिसाब से उसके ऊपर राइट क्लिक करना है अपने को बस, जिधर भी एचआर में करना है कुछ प्रॉब्लम नहीं, एचआर में करो राइट क्लिक करके उस पर कर जाना आपको हाँ राइट क्लिक, अभी क्या अपने को न्यू पे जाना है, क्या करना है मेरे को यूजर का ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है राइट, या ग्रुप करना है जो भी तुमको कर सकते वो करना है, अभी तुम डिटेल दो फर्स्ट नेम लास्ट नेम जो भी तुमको देना, किसका भी दे सको कुछ भी टेक्स्ट लिखो या किसी और का भी नाम लिखो कुछ भी कर रहे थे, फर्स्ट नेम लास्ट नेम क्या भी दे सको, टेक्स्ट लिखो यहाँ पे लास्ट नेम यूजर बोल के लिखो तो टेक्स्ट यूजर हो जाएगा, यूजर लगाने में कुछ भी दो टेक्स्ट दो यूजर दो तुमको जिस कंपनी का अपना ना नेमिंग कन्वेंशन रहता है वो फॉलो होना, यहाँ पे अपने समझने के लिए एक कुछ भी टेस्ट है जो फर्स्ट डे और लास्ट नेम दे देने का है बस, ये इनिशियल है इनिशियल्स है वो एक्चुअली हम लोगों के लिए जो सरनेम अपन जो बोलते हैं वो नॉर्मली रखते हैं बट हमारे को यहाँ पे काम में नहीं आता, फर्स्ट डे और लास्ट डे हमारा हो जाता है, इनिशियल्स कहीं कहीं बाहर वो लोगों का ना और कुछ इनिशियल्स वगैरह रहता है छोटा फॉर्म में वगैरह रहता है तो या कुछ रखते तो उसके लिए काम में आता, तो अभी अगर वहाँ पे अपने जिधर काम हम करते हैं ऑर्गेनाइजेशन वो बोला इनिशियल में मेरे को ये डालते रहना है कि ऐसा कुछ रहा तो जैसे मिस्टर मिसेस भी कुछ रहते कोई का ऐसा कुछ रहा तो वो तुम जो गाइड करेंगे वो हिसाब से तुमको देना है, अभी हमको ये फर्स्ट नेम लास्ट नेम हिसाब से ठीक है नेक्स्ट, अभी पासवर्ड आप अभी तक ऐसा नहीं देखे, ये हम ये रख के देखेंगे कि हमको प्रॉम्प्ट करता है क्या नहीं देखेंगे राइट, अब ये सेम डिफॉल्ट में रहेंगे मतलब इसी तरह में हम क्रिएट करेंगे जब प्रोडक्शन में हम इसी तरह करते हैं, मतलब वो चकमार्क अभी हटा के कर रहे थे अभी नहीं, हम देखेंगे कि चकमार्क रख के हमको प्रॉम्प्ट करता है नहीं करता है ठीक है, अभी दो पासवर्ड जो भी आपको देना है Yeah.
तो अगर आप आपको कुछ देखना है तो प्रॉपर्टी या कोई आप भूल गए तो राइट क्लिक करो या डबल क्लिक करो प्रॉपर्टी ओपन हो जाएगा राइट। तो आपको कुछ जैसा कि टेलीफोन मैंने नंबर नहीं डाला होगा एड्रेस में कुछ नहीं किया ऐसा कुछ भी करना है तो आप मॉडिफाई कर सकते हैं जैसे कि आप एड्रेस में अगर क्लिक करो राइट आपको किस जो स्ट्रीट डालना है पोस्ट ऑफिस सिटी और जो भी कंटेंट आपको मॉडिफाई करना कर सकते कभी एनी टाइम जब सेव करना फिर वो अपडेट हो जाएगा ठीक है। अभी ये हुआ राइट तो अभी हम क्या करेंगे अभी वो ये यूजर लॉग इन होता है या नहीं चेक करेंगे ठीक है। तो इसको मिनिमाइज करो वहां से अभी वो सर्वर से मिनिमाइज करो ऊपर हाँ हाँ आया तो यहाँ पे क्लिक करो यहाँ से क्लिक करो इसको हाँ नहीं नहीं हाँ उसको मिनिमाइज करो हाँ यहाँ पे क्लाइंट में थोड़ा कर्जर वो कंप्यूटर के पास लेके जाओ एक पॉपअप होएगा तुमको क्लाइंट मशीन पे नीचे वाले में इधर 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 हाँ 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 उस पे हाँ क्लाइंट वाले पे क्लिक करो बाजू वाला हाँ इस पे करो हाँ इसको वहाँ पे एक्सचेंज में जाओ एक्सचेंज हाँ कंट्रोल डिलीट अदर यूजर ठीक है हाँ अदर यूजर में जाओ तनवीर को रहता है ना अदर यूजर अभी तुम जो क्रिएट किए हो उधर जो भी नाम है पासवर्ड जो भी हाँ तो हमको प्रॉम्प्ट करना चाहिए एक्चुअली बाकी कुछ प्रॉब्लम है बट सिक्योरिटी रीजन क्योंकि अभी 10 यूजर क्रिएट हुए 10 का एक ही पासवर्ड गया है राइट तो वो एक दूसरे को बोलेंगे हो सकता है अज्यूम करेंगे हाँ ये इसी का हमेशा देना है प्रोडक्शन में ठीक है ओके करो अभी आप न्यू पासवर्ड डालेंगे अभी आप न्यू पासवर्ड डालो कुछ भी तक सब SD सब लोग पासवर्ड कैप्स लॉक वगैरह ये आराम से प्रॉब्लम नहीं अभी तुम जो रख रहे आराम से हुए याद रख के फिर नीचे कैप्स लॉक नहीं वो तो अभी क्या है जो नया तुम पासवर्ड रखे वो पासवर्ड लॉग इन करने देगा ओके करो अभी तुम वो एक्सेप्ट किया जो तुमने नया रखे थे एक्सेप्ट किया
तो ये नॉर्मली अकाउंट क्रिएशन का पासवर्ड रिसेट वगैरह चेंजेस करना है ऑब्जेक्ट को वो, और कोई ग्रुप में ऐड करना है वो समय ग्रुप में ऐड करने के लिए आपको कुछ करना नहीं है, सिंपली ये जब तक लॉग इन होने अभी हम यहाँ पे गए ठीक है। अभी मैं ये यूजर को इसमें तो ऐड कराना हो, मेरे को एक्सेस देना है मतलब सिक्योरिटी मतलब कोई फोल्डर का हम लोगों ने क्रिएट किया था मेंबर में जाना है या मेरे को, तो वो टाइप करो कुछ नाम था ना क्या था तुम्हारा एचआर फोल्डर क्या था ना एचआर ऐसा ही कुछ करो। अभी चेक नेम अगर मैं करूंगा तो रिलीवेंट वाला उठाएगा एचआर ग्रुप कुछ तो था राइट। तो अभी तो एचआर ग्रुप को जो भी एक्सेस है मतलब मैं एचआर ग्रुप को क्या करूंगा कोई शेयर फोल्डर एचआर उसको एक्सेस वहां पे ले लूंगा 500 रुपए, तो ऑटोमेटिक ये यूजर को एक्सेस आएगा। तो उसी तरह हर इसका होता है, हर एप्लीकेशन का ऐसा ही होता है, सिक्योरिटी ग्रुप बनाते हैं वो ग्रुप को एक्सेस देते हो एप्लीकेशन का, तो यूजर को क्या सिर्फ वो ग्रुप में ऐड करते हैं, यूजर को डायरेक्ट नहीं ऐड करते एप्लीकेशन में, ग्रुप में ऐड करते हैं, क्योंकि कल को मेरे को रिमूव करना है वो एक्सेस से, इमीडिएटली मैं सिर्फ कुछ नहीं करूंगा इसको सिंपली रिमूव करूंगा ग्रुप को, ज्यादा कुछ करना नहीं मेरे को, इसमें से हटा दूंगा इसको, अभी एक्सेस चलेगा। अगर मेरा एक्सेस देना है ऐड करूंगा, मतलब इन सिंपल ग्रुप इसके लिए काम में आते हैं, एक्सेस का एक आता है और डिस्ट्रीब्यूशन जो अपन मेल डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह बोलते हैं ना, मैक्सिमम टिकट का के लिए ऐड एंड रिमूव, ऐड एंड रिमूव और नया ग्रुप क्रिएशन आता है राइट। और कुछ भी ऑब्जेक्ट का मॉडिफाई आता है अगर अकाउंट के रिलेटेड बोलेंगे तो, अकाउंट क्रिएशन पासवर्ड रीसेट मॉडिफिकेशन अकाउंट में कुछ बदलाव मतलब ये चेंज हुआ वो चेंज, फोन नंबर है एड्रेस है कुछ भी ये सब रिलेटेड, अकाउंट लॉकआउट होता है ये ठीक है, ये अकाउंट के रिलेटेड नॉर्मली ये इश्यू आता है, लॉगिन नहीं हो रहा तो मैक्सिमम हमको बैकएंड से क्या चेक कर सकते हैं उसका अकाउंट लॉकआउट नहीं है, पासवर्ड सही डाल रहा है और जो अकाउंट का नाम है वही पे वहाँ पे डाल रहा है वो, अगर फिर भी नहीं हो रहा तो मशीन नेटवर्क पे है नहीं है देखना पड़ेगा, पिंग कर रहा है कि नहीं अपने एनवायरमेंट को, बहुत ज्यादा नेटवर्क नहीं है तो लॉग इन नहीं करेगा क्योंकि अपना सर्वर को कनेक्ट नहीं करता है, ऑथेंटिकेट नहीं होता राइट। वो सब चीजें आते हैं और बाद में एक्सेस के रिलेटेड ग्रुप के रिलेटेड बोले तो हम कोई फाइल शेयर फोल्डर्स वगैरह है उसको हम वो ग्रुप को ऐड करते हैं शेयर फोल्डर में ठीक है, तो एक्सेस हमको उसके हिसाब से मिल जाता है वो, और डिस्ट्रीब्यूशन कोई मेल भेजने के लिए नॉर्मली मेल बॉक्स आउटलुक के लिए काम आता है, कोई एम्प्लॉय का कम्युनिकेशन ग्रुप है तो हम उसको ऐड करेंगे, ये ग्रुप में अगर आप इसको ऐड करते हैं बंदे को तो वो ग्रुप को जो भी मेल भेजते हैं एचआर भेजते हैं एडमिन या कंपनी वाले वो इसको एक कॉपी आएगा ऐसा, तो उसमें 1000 लोग हैं तो 1000 लोगों को मेल जाएंगे। तो ये दो चीज है ग्रुप के लिए, तो ये सब चीजें अभी हम ये थोड़ा ग्रुप्स और ऑब्जेक्ट्स का वो यू का समझ में आया राइट। तो हम अभी नेक्स्ट पॉलिसीज के बारे में आपको कल देखेंगे, पॉलिसीज वो है यूजर को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं, रिस्ट्रिक्ट भी कर सकते हैं एडवांटेज भी है, जैसा कि कोई नेटवर्क ड्राइव फोल्डर है तो वो उसको पता नहीं उसको याद रखना पड़ेगा लिख के, वो क्या ऑटोमेटिक मैप भी हो जाएगा, जैसा लॉग इन करेगा उसको मैप होगा, वो एचआर फोल्डर का एक पाथ तो रहेगा राइट, एक्सेस है तुम्हारे को बट एक्सेस करने के लिए पाथ भी चाहिए ना, यूनिक सर्वर का नाम वगैरह आपको थोड़ी याद है, ऐसा ये एचआर का 8-10 अगर फोल्डर आपके है एक्सेस है उस पर तो हर 10 तो नहीं याद रखेंगे, उसके लिए आपको क्या करेंगे हम ऑटोमेटेड आपके अकाउंट को मैप करेंगे, जैसे लॉग इन करेंगे तो आपको मैटर दिखेंगे जो तुमको चाहिए क्लिक करेंगे एक्सेस रहेगा तो ओपन हो जाएगा जो काम इस तरह, तो अपन वो पॉलिसी और पॉलिसी है और दूसरा लॉग मतलब वॉलपेपर आएगा और रिस्ट्रिक्शन आएगा, तुमको कुछ भी कर नहीं सकते नेटवर्क ड्राइव पे अपने नेटवर्क जो कार्ड है उस पर चेंजेस वगैरह नहीं कर सकते या कोई सॉफ्टवेयर यूज नहीं कर सकते या पेन ड्राइव नहीं लगा सकते या ऐसा सब चीजें रिस्ट्रिक्ट कर सकते, उसको हम बोलते हैं ग्रुप पॉलिसी सेटअप पॉलिसी, वो हम आजकल अपन समझेंगे ठीक है। तो अभी के लिए अपन इतना ही यहाँ पे ठीक है ना, अभी तक का तो तुम मेरे ख्याल से सैटरडे आप तुम्हारा बाकी का पोर्शन के लिए करेंगे, मैं तुम्हारे को रहा एक घंटे का तो तुमको भी आना है तो आ सकते हैं, अगर कुछ रिव्यू करा लेना है तो वो इनका एक दो दिन का गया ना तो तुम्हारा वो मेरे ख्याल से एक्टिव डायरेक्टरी रोल्स इंस्टॉलेशन और एक्टिविटी कॉन्फ़िगरेशन का इनका गया मेन मेरे ख्याल से दो चीज, तो वीडियो में तो देखो वीडियो में देखा मैं थोड़ा हाँ। और वो अपन थोड़ा मैं वो रिव्यू लेता हूँ हाँ। तुम्हारे लिए और उसके लिए भी लेता हूँ ठीक है, तो हो जाएगा देखेंगे कंटिन्यू करेंगे कल ग्रुप पॉलिसी चलिए तो सुबह 1 बाय 1 जाएंगे।
चलाओगे? हाँ चलो। कल भी देखेंगे हम सब इंटरव्यू। हाँ मैं वो बात करता हूँ कल। कल कल सैटरडे है नहीं, आज जुम्मा है तो हाँ कल एक सब करेंगे। हाँ हाँ।